हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू कॉमिक्स। मैं हूं आपका होस्ट मनीष और ये है एक और अनबॉक्सिंग वीडियो जिसमें मैं आप लोगों का करता हूं स्वागत। सो चलिए फटाफट इसको खोलकर मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि इसके अंदर कौन सा कॉमिक है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइज, ये है आप लोगों के सामने एस्ट्रोमैन वॉल्यूम 1 कैरियर ऑफ सीड्स एंड दिस आर द क्रिएटर्स। सो स्टोरी एंड स्क्रिप्ट इज बाय राहुल के, पेंसिल्स एंड इंक्स बाय गौरव श्रीवास्तव, कलर बाय नवल थानावाला, लेटर्स एंड ग्राफिक डिजाइन बाय किशन हरिचंदनी, कवर आर्ट बाय विवेक गोयल, आर्ट डायरेक्टर इज राहुल के एंड पब्लिशर इज राहुल के अगेन। सो इसके बारे में मुझे खास जानकारी नहीं है, बट आई थिंक आई विल डू अ रिव्यू सेगमेंट ऑफ दिस इशू अलॉन्ग विद दिस वीडियो, सो स्टे ट्यून्ड। अभी आप लोगों को मैं थोड़ा ओवरव्यू दिखा देता हूँ। गौरव श्रीवास्तव का आर्टवर्क एज वी ऑल नो इज़ फैंटेस्टिक और यहाँ पर वो साफ साफ झलक रहा है। मैं आपको सारा पेजेस दिखाकर स्पॉइलर नहीं दूंगा, बस कुछ पेजेस पलट कर ही आप लोगों को एक हल्का सा आइडिया दे दूंगा कि कैसा है इस कॉमिक बुक का आर्टवर्क। सो या इट लुक्स प्रिटी गुड एक्चुअली। इनफैक्ट इट इज़ वन ऑफ द रेयरेस्ट केसेस जब कवर आर्ट से इनसाइड आर्टवर्क ज़्यादा बेहतर लग रहा हो। Awesome. Fully action packed है and here are some extras जहाँ पर uncolored pencils है कुछ। I think the story will be continued, yes. So yeah. Now let's move forward to the review segment of this issue. So let's discuss about its pros and cons, starting with the cons. So जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, the cover art is not that attractive if you ask me. Reason being कि there is no background details whatsoever and if you flip a couple of pages you will find that कि यहाँ पर जो inside artwork है that is much better than the cover art itself, which is a rare case as I have already told you. That should not be the case. Usually cover art ऐसा होना चाहिए कि वो देखते ही बुक उठाने का आपको मन करे, but unfortunately I don't think that's the case in this scenario. और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ रिपल्सर्स है फ्रॉम द हैंड्स जिसकी वजह से ये थोड़ा आयरन मैन जैसा लग रहा है। बट मेक नो मिस्टेक गाइज, आई हैव रेड दिस इशू एंड इस कैरेक्टर का अभी तक ऐसा कोई हाथ से रिपल्सर वाला सुपर पावर नहीं है। इसका जो सोर्स ऑफ सुपर पावर है दैट इज एक्चुअली लोकेटेड एट हिज बैक और यू कैन से एट द बैक ऑफ दिस सूट, नॉट इन दिस हैंड। सो इसको आयरन मैन का रिप ऑफ या कुछ ना ही कहना बेहतर होगा। सो दिस इज अ बिट ऑफ मिसकम्युनिकेशन आई थिंक, जिसकी वजह से ऐसा हुआ है। एंड या द कवर आर्ट इज मेड बाय विवेक गोयल। विवेक गोयल इज नॉट अ बैड आर्टिस्ट, आई हैव सीन हिज वर्क्स, ही डज प्रीटी गुड जॉब, बट यहाँ पर ऐसा लापरवाही क्यों आई डोंट नो फॉर श्योर, बट या द कवर आर्ट इज डेफिनेटली अ बिग थम्स डाउन फ्रॉम मी। नेक्स्ट द स्टोरी टेलिंग। गाइज मेक नो मिस्टेक, इसका जो प्लॉट है दैट हैज सम पोटेंशियल, बट इसका जो स्टोरी टेलिंग है दैट वाज वेरी एमेचरिश और इसका मेन रीजन यही है बिकॉज द स्टोरी राइटर यानी कि राहुल के, ही इज नॉट अ प्रोफेशनल कॉमिक बुक स्टोरी राइटर। वो पहले आर्टिकल्स लिखते थे, देन ही स्टम्बल्ड अपॉन सम कॉमिक बुक्स एंड थॉट अबाउट कि उनका जो कैरेक्टर है दैट शुड बी पब्लिश्ड इन द फॉर्म ऑफ अ कॉमिक बुक, सो ही रोट द स्टोरी एनी हाउ। सो बिकॉज ऑफ दैट रीजन इसका जो स्टोरी टेलिंग है दैट इज नॉट दैट ग्रेट। एंड व्हाट इज वर्स इज द फैक्ट दैट आपको एवरी पेज या फिर एवरी ऑल्टरनेट पेज पर कुछ ना कुछ ग्रामेटिकल या स्पेलिंग या पंक्चुएशन एरर्स आपको दिख जाएगा विच शुड नॉट हैपन एट ऑल। सो इसका एडिटिंग लाउजी है और इसका प्रूफ रीडिंग भी शायद नहीं किया गया था, जिसकी वजह से ऐसा मिस्टेक्स भरपूर मिलेगा आपको इस इशू में एंड दैट इज वेरी अनसेटलिंग। एंड इसके बाद एक और कॉन्स ये है गाइस कि इसका जो स्पीच बबल प्लेसमेंट है दैट इज वेरी वियर्ड। इसलिए आपको समझ में नहीं आएगा कि जब दो व्यक्तियों के बीच में डिस्कशन हो रहा है या वार्तालाप हो रहा है तब कौन पहले सवाल पूछ रहा है, कौन सा जवाब उस सवाल का जवाब है, ये आपको समझ में ही नहीं आएगा बिकॉज द प्लेसमेंट ऑफ द स्पीच बबल्स आर रॉन्ग एंड इट इज ऑल ओवर द प्लेस एंड फ्रैंकली दैट इज ऑल्सो क्वाइट अनोइंग। सो गाइस कॉन्स तो ढेर सारा बता दिया, अब इसका प्रोज के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। सो द प्लॉट लाइन, सो एक्चुअली द प्लॉट डज हैव सम पोटेंशियल, द कंटेंट इज स्ट्रॉन्ग। तो मैं आपको एकदम शॉर्ट में इसका सिनॉप्सिस बता देता हूँ। In the year 2030, mankind decided that they would send humans to Mars. Elvis, a pilot of a fighter jet on aircraft carrier USS Enterprise, is a squadron leader. Elvis was selected for the Mars expedition by space agency along with his brother David. During this mission, they came very close to Mars, but they had to abort the mission midway due to some electronic malfunctions in the spacecraft. Elvis stayed behind to make sure that his fellow astronaut friends are safe. After assuring their safety, he also tried to escape with the help of emergency capsule. Due to another massive explosion in the spacecraft,
Elvis capsule drifts apart. Elvis uncontrolled capsule seems to be lost in the vast universe. After some time, a wormhole appears from nowhere and it pulls Elvis capsule inside. Elvis capsule travels with the light speed in that wormhole. When the capsule exits the wormhole, he found himself in another distant galaxy. On that alien planet, something unbelievable happens with Elvis, which will change the fate of the entire universe. So guys, इसमें एडवेंचर है, स्पेस है, एलियंस है, and it has all the masala for a successful science fiction movie. But guys, ऐसा strong content होने के बावजूद भी, because of the lack of experience of the writer, the story fails to pack a punch. और प्रोस के बात करते करते भी मुंह से कुछ कॉन्स निकल जा रहा है एंड आई कैनॉट रियली हेल्प इट गाइज. द पेस ऑफ द स्टोरी इज ऑल ओवर द प्लेस. स्टार्टिंग में थोड़ा स्लो था, देन द पेस पिक्स अप प्रीटी नाइसली एंड इट काइंड ऑफ फील्स लाइक अ ग्रिपिंग स्टोरी. बट एट द एंड ऑफ द इशू एब्रप्टली खत्म भी हो जाता है एंड द स्टोरी कंटिन्यूज इन द नेक्स्ट पार्ट एंड यू आर काइंड ऑफ हैंगिंग देयर विद अ मिक्स्ड फीलिंग कि यार ठीक ठाक तो था बट उतना भी बढ़िया नहीं था. बट गाइज एनीवे, इस इशू का और एक सबसे बड़ा प्रो है गौरव श्रीवास्तव का आर्ट वर्क. इट लुक्स रियली नाइस. नवल थानावाला का कलरिंग भी काफी शानदार है. सो विजुअली काफी अपीलिंग है. सो या द टू मेजर क्रिटिसिज्म दैट आई हैव फॉर दिस इशू इज दैट द राइटिंग एंड द कवर आर्ट शुड हैव बीन एंड कुड हैव बीन मच बेटर. और इसीलिए मैं इसको एक मस्ट बाय नहीं कह सकता हूँ. बट इफ यू रियली वांट टू सपोर्ट द क्रिएटर, विच यू शुड, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसको खरीदने का लिंक मिल जाएगा. सो आई हाईली सजेस्ट यू गो एंड चेक इट आउट एटलीस्ट. अगर आपको खरीदने का मन है तो आप जरूर खरीद सकते हैं. इट हैज अ टोटल ऑफ 32 पेजेस, 32 पेज है और इसका प्राइस है 199 रुपीज. सो या गाइस, 32 पेजेस का एवरेज कंटेंट विथ वीक स्टोरी टेलिंग बट रियली गुड आर्ट वर्क एंड अ गुड प्लॉट लाइन for a price of 200 rupees is slightly overpriced if you ask me, but yeah, it is what it is. So guys, अब रेटिंग का बारी है. रेटिंग भी थोड़ा कंफ्यूजिंग है बिकॉज स्टोरी के लिए मैं इसको अच्छा नंबर देना चाहता हूँ बिकॉज प्लॉट में दम था बट स्टोरी टेलिंग वीक था. सो मैं इसको स्टोरी के लिए देने वाला हूँ 2 out of 5. आर्ट वर्क के लिए मैं इसको देने वाला हूँ 4 out of 5. सो इट गेट्स अ टोटल ऑफ 6 out of 10. सो गाइज, विद दैट बीइंग सेड, आई कम टू द एंड ऑफ दिस वीडियो. आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफी अच्छा लगा है और अगर लगा है तो आपको पता है आपको क्या करना है. वीडियो को करना है लाइक, शेयर और चैनल को करना है सब्सक्राइब. सब्सक्राइब करने के बाद वो बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा. सो गाइज, स्टे ट्यून्ड. बाय एस्ट्रोमैन और एनी अदर इंडियन कॉमिक बुक. जस्ट सपोर्ट द इंडस्ट्री. That's all I have to say for today. Take care. Bye bye.